मैं बस ऐसे ही शांति से बैठा था, तभी एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। अरे फिर देखा, अरे ये तो सिलाई मशीन है। सही का बर्थडे गिफ्ट, मिनी सिलाई मशीन। और सोचो, गिफ्ट कल ही मिला और सही ने आज ही सिलाई शुरू भी कर दी। सबसे पहले उन्होंने बनाया मास्क। ओह वाह, बहुत अच्छा है। अच्छा, एक अपने लिए और दूसरा मेरे लिए। ओह, थैंक यू।